अलो सुडेंज, अज हम करेंगे चैप्टर एट खमंडी हाथी जानवरों का एक सुन्दरवन था सुन्दरवन यानि कि उनका एक जंगल में जैसे सबी जानवर रहते हैं ऐसी जानवरों का एक सुन्दरवन था जंगल का नेम है सुन्दरवन उसमें एक हाथी भी रहता था एक दिन हाथी नदी के किनरे पानी बीनी गया हाथी को पानी में अपनी परचाई दिखाई दी अपनी परचाई देखकर वैं सोचने लगा अरे मैं तो बहुत बड़ा हूँ मुझे बड़ा सुन्दरवान में कोई भी जानवर नहीं है मुझे ही जंगल का राजा होना चाहिए मैं ही जंगल का राजा बनूँगा ये सोचते सोचते हाथी आगे चल दिया उसे रास्ते में लोम्डे मिली हाथी ने लोम्डे से कहा मैं जंगल का बड़ा जानवर मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझे से लड़ ले आजा जो जीता वो जंगल का राजा हाथी को देखकर ही लोमडी डर गई और बिना लड़े ही हार मान कर बोली आप ही हैं जंगल की राजा हाथी जूमता हुआ आगे चला, मिन्स बड़ा खुश हो गया, उसको बड़ा ही मतलब अच्छा लगा कि लोमणी मुसे हार गई, वो जूमता हुआ आगे चला गया और चलते चलते उसे एक भालू मिला, हाथी ने भालू से कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे मान जंगल का राजा, या फिर मुझे से लड़ ले आजा, जो चीता वो जंगल का राजा भालू भी हाथी से डर गया, और हार मान कर बोला, आप ही हैं जंगल की राजा, हाथी बहुत खुश हुआ, और आगे चल दिया, चलते चलते उसे एक शेर मिला, हाथी ने शेर से कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे बान जंगल का राजा, या फिर मुझे से लड़ ले आजा, जो जीता वो जंगल का राजा अब शेर को भी अपने बल पर बड़ा घमंड था अब जैसे कि आप सबको पता है कि शेर जंगल का राजा होता है और वो बहुत ही जादा घमंडी भी होता है प्रावडी होता है अब उसको भी पता था कि मैं भी बहुत स्ट्रोंग हूँ शेर को भी अपने बल पर घमंड हा वे हाथी से लड़ने के लिए तहियार हो गया और दोनों में यूद होने लगा यानि कि लड़ाई होने लगी हाथी ने अपने सूंड में शेर को लपेट कर उल्टा पटक दिया हाथी ने क्या क्या सुन में शेर को लपेटा और उसे उल्टा पटक दिया फिर शेर ने भी हार मान कर कहा आप ही है जंगल के राजा अब तो हाथी घमंड से फूला नहीं समाया घमंड से यानि कि एहंकार से उसको बहुत ही प्राइट फिल होने लगा कि हाँ अब तो मुझे से जंगल का राजा भी हार गया तो वो बहुत खुश था तो मैं सभी जानिवों से जीत गया अब तो हाथी घमंड से फूला नहीं समाया मतलब बहुत खुश हुआ फूला नहीं समाया एक मोहावरा है जिसका मीनिंग होते हैं बहुती ज्यादा खुश होना मैं सबी जानवों से जीत गया अब तो मैं जंगल का राजा बन गया हूँ ये सोचती सोचती हाथी आगी बढ़ा और आस्ती में उसे एक चिंटी मिली हाथी ने घमन करते हुए चिंटी से भी कहा मैं जंगल का बड़ा जानवर मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझे से लड़ ले आजा जो जीता वो जंगल का राजा तो चिंटी ने क्या कहा चिंटी ने कहा इतना घमन ठीक नहीं है मुझे से जीत कर दिखाओ और हाथी ने हंस कर कहा तुम एक छोटी सी चीन्टी हो तो मेरा क्या बिगाड़ लोगी हाथी ने सूंड से चीन्टी को पकड़ना चाहा लेकिन चीन्टी तो बड़ी छोटी सी थी चीन्टी ने जल्दी से हाथी की सूंड के अंदर घुज गई चीटी फटा उफट से जल्दी से हाथी की सून के अंदर खुज गई और उसको काटने लगी अब हाथी को दर्ध होने लगा, हाथी दर्ध से तडफने लगा उसने चीन्टी को बहा निकालने की बहुत कोशिश की परंतुवे असफर रहा असफर यानिकि उसको निकाल नहीं पाया तब चीन्टी सूंड के अंदर से भी बोली हाथी भाई क्या अब भी तुम को अब भी तुम खुद को सबसे बड़ा जानवर और जंगल का राजा मानते हो चीन्टी ने सूंड के अंदर से बोला हाथी भाई क्या अब भी आपको लगता है कि आप ही जंगल के सबसे बड़े जानवर हो और जंगल का राजा हो हाथी बोला चीन्टी रानी मुझे माफ कर दो मैं हार गया मैं आपका भी घमर नहीं करूगा चीन्टी सूंड से बहा निकल आई हाथी को अपनी गल्टी पे पच्चतावा हुआ और वे वापे सुंदर्वन में चला गया इस तरह ननी सी चीन्टी ने छोटी सी चीन्टी ने हाथी की घमर को चूर चूर कर दिया सो बच्चों हमें इसे क्या सीख मिलती है हमें इस कहानी से सीख मिलती है कि हमें घमर नहीं करना चाहिए और किसी को भी छोटा नहीं समझना चाहिए